लाला चौकी देर दी फंसी खड़ी है। ठीक है 15-20 मिनट ठीक है। अच्छा हाँ आसी तू टेंशन न कर। हाँ ये भी है आंधा पे आंधा। बहुत बुरी तरह से ये स्टक हो गई है ट्राली। पर ये में सारे आम है ना मजा तो सारा दिया। टेंशन नहीं है। अच्छा ये पिछली साइड है ट्राली की। हुक फंस गई है ना, हुक उड़ने के लिए तो आज रोड ब्लॉक हो गया यहाँ का ट्रालियों की वजह से।
पास कर। अच्छा जी, ये ट्रैक्टर तैयार हो गए हैं। 1 2 3 4 5 और 6 ट्रैक्टर। कैमरा फ्रेम में भी नहीं आ रहे, इतने ज़्यादा ट्रैक्टर हैं।